मम्मी पापा बचाओ। स्पाइडरमैन, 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 स्पाइडरमैन। थैंक यू स्पाइडरमैन। भैया मुझे किसी की जान बचानी है, मुझे वहाँ जल्दी से पहुँचना है। क्या तुम मुझे इस रॉकेट से वहाँ पहुँचा दोगे? आप लोग बड़े बड़े सेलिब्रिटीज की वीडियो को तो खूब लाइक सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन देखते हैं कौन कौन इंडियन आर्मी के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है दोस्तों। स्पाइडरमैन संभाल कर। थैंक यू स्पाइडरमैन।